टॉप 10 अमेजिंग फैक्ट्स। नंबर 1, क्या आपको पता है इस पूरे दुनिया में सबसे बड़ा परिवार भारत में रहता है, जिस परिवार में एक आदमी का उड़न 39 पत्नियां और 94 बच्चे हैं। नंबर 2, इंसान के शरीर की सबसे मजबूत मांसपेशियां जीभ होती है। नंबर 3, मोनालिसा की कोई भावें नहीं है। नंबर 4, दुनिया की सबसे मेहनती जीव चींटियां होती है, जो पूरे 24 घंटे में केवल 16 मिनट ही आराम करती हैं। नंबर 5, एक रिसर्च के अनुसार पूरे दुनिया की महिलाएं 18 ट्रिलियन डॉलर कमाती हैं, लेकिन खर्च 28 मिलियन डॉलर करती हैं। ऐसे में इस वीडियो के लिए हमारे चैनल को शेयर, सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में।